सब्सक्राइब करें बोल्ड स्काई यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को दबाएं और पाएं इंटरेस्टिंग वीडियोस। नमस्कार, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे अदिति मुद्रा। इस ध्यानात्मक आसन को करने के लिए आप सुखासन, पद्मासन या सिद्धासन में बैठ जाएं। रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें। धीरे धीरे लंबी गहरी श्वास लेना प्रारंभ करें। अंगूठे के आगे के भाग को अनामिका यानी कि छोटी उंगली के साथ वाली उंगली की जड़ में टेढ़ा लगा लें। इस तरह बनाई जाती है अदिति मुद्रा। अदिति मुद्रा को आप दिन में 3-4 बार 15-15 मिनट के लिए कर सकते हैं। इस मुद्रा को करने से शरीर का आलस्य एवं हर समय उबासी आना जैसी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। अदिति मुद्रा करने से जुकाम एवं ज़्यादा छींक आना जैसे रोग दूर हो जाते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस मुद्रा को करने से कई सारे आध्यात्मिक लाभ भी होते हैं। जैसे कि इस मुद्रा को करने से किसी भी व्यक्ति में दया, करुणा, क्षमा, कृतज्ञता जैसे भाव जागृत होते हैं। कातर भाव से अपने इष्ट देव के समक्ष अदिति मुद्रा करने से व्यक्ति के समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं। पर इस मुद्रा को करते वक्त कुछ सावधानियों का भी विशेष ध्यान रखें। जब भी आप ये मुद्रा करें तो रीढ़ की हड्डी बिल्कुल सीधी रखें। श्वास की गति मध्यम परंतु गहरी हो। मुद्रा करते समय अपनी आंखें बंद रखें। प्रातः काल अदिति मुद्रा खाली पेट करें। दोपहर एवं सायंकाल मुद्रा करने के 1 घंटे पहले व आधे घंटे बाद तक कुछ भी नहीं खाना चाहिए। चलते फिरते हुए ये मुद्रा बिल्कुल भी ना करें। तो आज हमने आपको बताया कैसे की जाती है अदिति मुद्रा और इसके किस किस तरह के फायदे होते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे किसी और नई मुद्रा के साथ, किसी और नए आसन के साथ। फिलहाल आज के लिए बोल्ड स्काई में बस इतना ही।